मेरा काम हो गया, अलॉय अलॉय सब लग गए। अब हम घर की तरफ निकल गए, गुड़गांव की तरफ। पर ये देखना यार, ये लोग ना बीच रोड में सवारी उतारते हैं, चढ़ाते हैं ये बस वाले। बीच रोड में क्यों भाई, क्यों बीच रोड में? चलो छोड़ो, अब हम जा रहे हैं गुड़गांव सीधा घर की तरफ, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा थक गया हूँ पूरे दिन बाहर रह के। ठीक है, अब अलॉय डाल दिए हैं गाड़ी के अंदर, तो थोड़ा स्टीयरिंग हैवी है कंपेरेटिवली पहले वाले से, क्योंकि ऑब्वियस सी बात थी, ये तो होना ही था खैर, कि जब भी आप अपनी गाड़ी के अलॉय अपग्रेड करें तो स्टीयरिंग थोड़ा हैवी होता ही है। थोड़ा अच्छा, मतलब बुरे वे में नहीं हुआ है, अच्छे वे में हुआ है, ज़्यादा वो नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर आप कोशिश करो कि आप अलॉय हल्का परचेज़ करो, जब भी करो। हल्के अलॉय महंगे आते हैं, पर वो आपके सस्पेंशन के लिए हमेशा अच्छे होते हैं, ठीक है। और ये स्टीयरिंग पे भी अच्छे रहते हैं, ठीक है। अभी अपना अलॉय तो हल्का है या भारी है तो मैं क्या ही बताऊँ, ये तुम लोगों को पता लग ही जाएगा, जो भी है, जब भी है, नहीं है। बाकी बस यही बोलना चाहता हूँ कि अब ये गाड़ी थोड़ी बाहर से बल्कि हो गई है। तो मैं थोड़ा हिंट दिखाता हूँ, चलो हिंट के तौर पे दिखा देते हैं थोड़ा सा, कि कितना कुछ देख पा रहे हो, तो नज़र नहीं आ रहा ना। मैंने इसको बनाई, परचेजिंग इसी तरीके से करी है कि जो है लोवर्ड करूँ तो दिक्कत ना हो मेरी जान। तो चलो, बाकी माइलेज ड्रॉप तो मेरे ख्याल से होगा ही होगा, थोड़ा बहुत तो माइलेज ड्रॉप होना चाहिए, क्योंकि लेकिन एक चीज़ आप लोगों को बताऊं, आफ्टर मार्केट अलॉय डालने के बाद सबसे ज़्यादा गुस्सा किस चीज़ का आता है? अगर आप ध्यान से माइक लगा के सुनोगे तो आप सुन पा रहे होंगे रोड नॉइज़। वैसे रोड नॉइज़ इसके अंदर पहले भी थी, उसके अंदर ये जो मैंने पहले हमारे वो डले हुए थे उसके अंदर भी रोड नॉइज़ थी इसमें, लेकिन अब थोड़ी रोड नॉइज़ ज़्यादा है। सीएट का टायर डाला है मैंने गाड़ी में, लग रहा है कि थोड़ा अपग्रेड करना पड़ेगा इससे ऊपर, क्योंकि ये टायर में आवाज़ बहुत है, मज़ा नहीं आ रहा है। चलो कुछ टाइम चलाएंगे, उसके बाद इस टायर को अपग्रेड करेंगे, और आप मुझे बता देना कौन से टायर डालूं। मिशलिन तो काफ़ी ये है कि माना हुआ ब्रांड है, तो उसमें नॉइज़ है कि नहीं है, या आपकी कोई रिकमेंडेशन है तो वो बता देना भाई, क्योंकि कई बार क्या होता है, ऊँचे दुकान फीके पकवान भी होते हैं। इसलिए अगर आप मुझे बताओगे तो वो मेरे लिए बेस्ट है कि मतलब। तो यहाँ पे ना अब हमारा ट्रैफिक होता है ख़त्म, ठीक है। अभी तक जो ट्रैफिक में मेरे को माइलेज मिली है 10.9 पे आ गया था, ठीक है, ये है। बाकी अब मैं यहाँ से जैसे इस गाड़ी को ड्राइव करूँगा, जिस पैटर्न में ड्राइव करूँगा, मुझे उस पैटर्न की माइलेज जो है यहाँ पे मिलेगी, ठीक है। हाँ, अगर आप माइलेज के लिए सीधा सीधा मेरे से पूछना चाहते हो ना कि कितना ड्रॉप आता है, देखो ड्रॉप तो आता है, वो आपके ड्राइविंग के ऊपर है कितना आएगा, क्योंकि अगर ऐसे भगाओगे तो वैसे भी नहीं मिल रही थी, वैसे भी नहीं मिलेगी। लेकिन अगर नॉर्मल चलाओगे और तब भी ड्रॉप आएगा, वो आएगा 1 और 2 का बस, ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। बाकी आपकी ड्राइविंग के ऊपर, बाकी माइलेज ड्रॉप ज़्यादा नहीं होता, 1-2 का फ़र्क पड़ता है बस, खाली 1-2 किलोमीटर का माइलेज पे, ठीक है। इससे ज़्यादा फ़र्क नहीं है पर किलोमीटर के ऊपर। बाकी अब एक बार ज़रा रोड नॉइज़ सुनो, हेडफोन्स लगा के। आपने पहले वाली सुन ली थी ना, अब ये वाली भी सुन लो। ये तो खैर रोड थोड़ी ख़राब है, हल्की हल्की, तो ये तो खैर वैसी ही रोड है, लेकिन जो भी है यही है। अब वैसे भी लोड करनी है तो मुझे तो इतना कुछ सोचने की ज़रूरत होनी नहीं चाहिए, क्योंकि लोड करने से आवाज़ वैसे भी बढ़ जाती है, क्योंकि लोड करने से झटके भी मिलते हैं गाड़ी को, तो ये चीज़ तो हमारे हैबिचुअल है। लेकिन एक चीज़ बोलना चाहूँगा, अगर आप किसी भी ब्रांड की लेते हो ना, लोअरिंग स्प्रिंग लेते हो ना, तो भाई वो आपको झटके वाली फील कराती है। लेकिन अगर आप डॉक्टर नैनो लोगे ना भाई, वो थोड़ा स्टॉक वाली वाइब देती है और लोअर्ड भी होती है, तो उसमें क्या होता है, आपको कंफर्ट मिलता रहता है। भाई मैं डॉक्टर नैनो पे ही जाऊँगा फिर से, क्योंकि बस लास्ट टाइम मैंने लगाई थी अपनी पोलो पे, और उसके बाद से मैं मस्त खुश एकदम उसको लगाने के बाद से, इसलिए मैं वापस उसी पे स्विच करूँगा। बाकी देखो, अभी आपको ये है कि माइलेज वगैरह में 1-2 का ड्रॉप मिलता है, विच इज़ ओके, और चलाने में थोड़ी रोड नॉइज़ है। ये सीएट के टायर है, बाकी आप अपने बजट के हिसाब से टायर डाल सकते हो। अगर मेरे को बोला गया था रबर ना हार्ड होती है स्टार्टिंग में, तो वही सीन है कि अगर जो ये चीज़ अगर ठीक से चल गई, अगर मतलब मान लो कि मेरे उसमें रोड नॉइज़ में अगर स्टिल 1-1.5 हज़ार के बाद भी अगर सेम ही रहा, रोड नॉइज़ यही रही, तो उस केस में मैं जो हूँ अपने टायर फिर चेंज करूँगा, मिशलिन वगैरह पे स्विच करूँगा, ठीक है। ये है कि बाकी तो बाकी सेट भी ठीक चल रहा है। ये वो मेन होता है कि टायर प्रोफाइल मिलना आसान नहीं होता, टायर प्रोफाइल नहीं मिल पाता, दिक्कत सारी उसमें आती है। बाकी कोई दिक्कत ना है। 205 45 R17 मैंने टायर डाला है। अब मैं इसको लोड करूँगा तो भी मुझे इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी मित्रों। चलो, अभी मैं आपसे काफ़ी चीज़ें शेयर कर चुका हूँ इस चैनल पे ना, वैसे कुछ ज़्यादा ध्यान देता नहीं। देखो टैब ऐप पड़ा है, अब 9 बज गए, ये देखो 9 बज गए। अब वीडियो लाइव हो गई है हमारी, जिसके अंदर हमने गिव अवे का रिजल्ट डाला है। आज के गिव अवे से मैं एक चीज़ को लेके मैं बड़ा डिसअपॉइंट हुआ कि ना, पता है क्या, जो गिव अवे हुआ है ना आज गिव अवे हुआ है ना, उसमें पता है क्या, जिस बंदे का पहले आया था उसने अपना इंस्टाग्राम डाला ही नहीं हुआ था, लेकिन इन्होंने फॉलो भी नहीं कर रखा था। अब मुझे एक चीज़ समझ नहीं आती। देखो, आप में से कई लोग ऐसे हैं जिन्होंने कमेंट किया हुआ है और वो फॉलोअर भी नहीं है मेरे, ठीक है। तो
जस्ट फॉर मतलब एक वो गिव अवे के उसके लिए शायद मे बी उन्होंने कमेंट किया हो, और इवन जो रिजल्ट जिसका जीता है शायद उसने भी मुझे फॉलो नहीं किया हुआ और इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया हुआ। तो यार यही है कि तुम रैंडमली आके देख रहे हो, फिर शायद गिव अवे के चक्कर में जो भी था जैसा भी था, चलो कनेक्ट तो हो ही रहे धीरे धीरे। बाकी विनर हमको मिल चुका, एक बंदा है विनर भी, मुझे आइडिया याद नहीं था, दिखा भी था तुम्हें। चलो अभी यही है कि अभी मैं और गिव अवे लेके आने वाला हूँ, तो मेक श्योर चैनल सब्सक्राइब कर लेना। और इस बार मैं उन्हीं को दूंगा जिन्होंने मेरे को सब्सक्राइब किया कर रखा है, जो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर रहा है, मैं उन्हीं को दूंगा। मैं अपने वर्टस के जो स्पीकर है ना स्टॉक, ये देने वाला हूँ, ठीक है। तो तुम लोगों को भी अलर्ट रहना कब ये चीज़ होने वाली है, ठीक है। बस वाले को देखो भाई कैसे चला रहा है भाई, बस वाले ने गाड़ी से बना रखी, गाड़ी बना रखी पूरी, क्या ही बोले। मैं थोड़ी आवाज़ से इरिटेट हो रहा हूँ, इसलिए मैं गाना चला रहा हूँ करूँगा। मैं सोचा कि आपके जब से अलॉय डाले हैं उसके बाद से जो लोगों के वहम होते हैं ना कि माइलेज ड्रॉप कितना होता है और चलने में कंफर्टेबल कितना रहता है और सब चीज़ें बता देता हूँ आपको इस चैनल पे ही। बाकी इसकी एक डेडिकेट वीडियो मैं तब डालूंगा जब मैं थोड़ा एक्सपीरियंस ले लूँगा इस गाड़ी के साथ, ठीक है। अभी करंटली जो मैं फील कर रहा हूँ, कल से अब तक टायर नॉइज़ तो काफ़ी कम हो गई है। कल जब मैंने जैसी डलाई थी उसके बाद से टायर नॉइज़ काफ़ी ज़्यादा थी इस गाड़ी के अंदर, ठीक है। तो टायर नॉइज़ चलो ये है कि रबर्स हार्ड है तो इस मारे थे, लेकिन अब जो है टायर नॉइज़ तो उसके अंदर से काफ़ी रिड्यूस हुई कल से अभी तक। तो ये लगा लो कि अगर मैं नॉर्मल बताऊँ तो 50% से ज़्यादा कम हो चुकी है टायर नॉइज़। कल बहुत ज़्यादा आ रही थी, मैं इरिटेट हो रहा था, ठीक है। अब ठीक है, अब आती है थोड़ी माइलेज की बातें, ठीक है। अब माइलेज देख लो भाई गाड़ी में क्या दे रही है मुझे। अभी ये ट्रैफिक में गाड़ी चला रहा हूँ मैं दिल्ली गुड़गांव से, ये देखो 11 की ये माइलेज दिखा रही है, बाकी फ्लक्चुएट तो करिए। देखो अब मैं आपको चीज़ें बता देता हूँ, गाड़ी का देखो माइलेज तो आपके चलाने के ऊपर है ही, पर जब आप अलॉय चेंज कर देते हो ना तो उसके बाद ना आप लोगों को थोड़ा ध्यान ये रखना है कि आप अलॉय कैसे डाल रहे हो। हैवी अलॉय डाले हुए हैं तो माइलेज तो ड्रॉप आएगा ही आएगा, ठीक है। अभी डिपेंड करता है कितना आएगा। अगर आप इसको तरीके से नॉर्मल, जैसे मैं अपनी सिटी ड्राइव नॉर्मल करता हूँ, मैं उस हिसाब से इस गाड़ी को ड्राइव करूँ तो मुझे 11 की मतलब ये है कि ट्रैफिक में 10-11 की एवरेज आराम से मिल जाएगी अभी भी अलॉय डालने के बाद भी, क्योंकि तब से मैं 300-400 किलोमीटर गाड़ी चला चुका हूँ, ठीक है। और अभी ना आगे खाली हो जाएगा हाईवे की, देखो ट्रैफिक यहीं तक ही है, थोड़ा खाली होगा। उसके बाद मैं आपको चला के इसके बारे में और डिटेल बता पाऊँगा। बीच में मैं आपको एक क्लिप डाल देता हूँ, ये क्लिप तब की है गाइस जब मैंने ये गाड़ी में अलॉय रिसेंट डाले ही थे। उसके बाद इसकी टायर नॉइज़ सुनने के लिए अपने हेडफोन्स लगाना, आपको ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा। एकदम फ्रेश टायर पे टायर नॉइज़ ऐसी थी। गाड़ी के टायर अपग्रेड करें ना, इसकी आवाज़ सुनो, अब रोड नॉइज़ सुनो।